हेलो नमस्कार गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू पीआईबी 24/7। मैं हूं मनीष मिश्रा और आज के सेशन में हम पढ़ेंगे अबाउट दी ऐप नेशनल टेस्टिंग अभ्यास एंड अबाउट द रिकमेंडेशंस ऑफ शिकाटकर कमिटी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन विद क्वेश्चन नंबर वन। सो क्वेश्चन नंबर वन गाइस इज दिस प्रोजेक्ट विल असिस्ट इन इम्प्रूविंग इरिगेशन एंड एग्रीकल्चर इन द डैश वेस्ट बंगाल by optimizing the use of surface and groundwater and strengthening flood management, which will help boost agricultural productivity and increase incomes in rural areas. This statement is said on the occasion of signing a loan agreement between India and World Bank for a $145 million project, West Bengal Major Irrigation and Flood Management Project. So the question is, which command area is targeted in the project? इस project में कौन से command area की बात की जा रही है? तो guys, let's first talk about this project. So ये जो project है West Bengal Major Irrigation and Flood Management Project, it aims to improve irrigation services and flood management in the Damodar Valley command area. Alright, in the Damodar Valley command area, it aims to improve irrigation services and फ्लड मैनेजमेंट। एंड ये जो टोटल वैल्यू है इस प्रोजेक्ट की वो है $413.8 million, जिसमें से $145 million दिया जाएगा बाय आईबीआरडी यानी कि वर्ल्ड बैंक इंटरनेशनल बैंक ऑफ रिकंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट एंड $145 million फ्रॉम एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक एंड बाकी का गवर्नमेंट ऑफ वेस्ट बंगाल द्वारा दिया जाएगा दैट इज $123.8 million। एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक इज हेडेड बाय जिन लिकन, इट इज हेडक्वार्टर्ड इन बीजिंग। Alright, and World Bank is headquartered in Washington DC and it is headed by David Malpass. So now, इसमें जो beneficiaries होंगे, that will be about 2.7 million farmers from the 5 districts of West Bengal, जिनको फायदा मिलेगा of the better irrigation services and improved protection against annual flooding. And guys, अब ये सवाल खड़ा हो सकता है कि इस project को DVCA यानी कि दामोदर वैली कमांड एरिया में ही launch करने की जरूरत क्या थी? तो ये कुछ जरूरत है कि उस प्रोजेक्ट को डीवीसीए में ही लॉन्च क्यों किया गया। तो सबसे पहली बात ये है कि दैट डीवीसीए 60 इयर्स ओल्ड और उसमें मॉडर्नाइजेशन की बहुत ज्यादा जरूरत है। इसके अलावा वहां पे कुछ की चैलेंजेस है लाइक डिग्रेडेशन ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर एंड इनएडिक्वेट इरीगेशन मैनेजमेंट। ओके, वहां का इंफ्रास्ट्रक्चर खराब होता जा रहा है और जो इरीगेशन मैनेजमेंट है वो बहुत ज्यादा पुअर है। बिटवीन 2005 एंड 2017 द नंबर ऑफ सेमी क्रिटिकल ब्लॉक्स इंक्रीज फ्रॉम 5 to 19, 5 to 19 हो गए हैं सेमी क्रिटिकल ब्लॉक्स बिटवीन 2005 एंड 70 आउट ऑफ द टोटल 41 ब्लॉक्स। एंड दिस लोअर दामोदर बेसिन एरिया इज हिस्टोरिकली फ्लड प्रोन एंड ऑन एवरेज 33,500 हेक्टेयर्स ऑफ द क्रॉप्ड एरिया एंड 461,000 पीपल आर अफेक्टेड एनुअली। सो दीज आर द सम रीजंस एज कि वहां पे इस प्रोजेक्ट को डीवीसीए में ही क्यों लॉन्च किया जा रहा है, डीवीसीए में क्यों इस प्रोजेक्ट की जरूरत थी। ऑलराइट, सो गाइस let's move on to now the question. So the question was, which command area is targeted in the project? So therefore guys, option B, Damodar Valley command area will be the correct answer to this question. Damodar Valley command area. And iske andar ek cheez hai ki kuch major reforms bhi aayenge under this project, like introduction of a major management information system, benchmarking and evidence based decision making, promotion of conjunctive use of surface and groundwater, introduction of rational asset management and improving transparency through citizen engagement. All right, so these are some major reforms that is to be introduced under the project. Now let's move on to question number 2. Government has accepted and implemented 3 important recommendations of committee of experts relating to speeding up of road construction leading to socio-economic development in the border areas. We have to name the committee. Committee का नाम क्या था? So guys, जो committee है उसका नाम है शिकाटकर committee, जिसको बनाया गया था in the year 2016. And this committee has submitted its report in the month of December in the year 2016. And इसको बनाया गया था for speeding up of road construction, which will lead to socio-economic development in the border areas. So now let us first discuss about the 3 recommendations जिनको की accept कर लिया गया है और साथ ही साथ implement कर दिया गया है। तो सबसे पहला है फॉर बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर, इसमें क्या दिया गया है, टू आउटसोर्स रोड कंस्ट्रक्शन वर्क बियॉन्ड ऑप्टिमल कैपेसिटी ऑफ बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि ऑप्टिमल कैपेसिटी के बाहर जितना भी रोड कंस्ट्रक्शन वर्क होगा इन द बॉर्डर एरियाज उसको आउटसोर्स कर दिया जाएगा।
एंड नाउ मैंडेटरी टू अडॉप्ट इंजीनियरिंग प्रोक्योरमेंट कॉन्ट्रैक्ट ईपीसी कॉन्ट्रैक्ट मोड फॉर एग्जीक्यूशन ऑफ ऑल वर्क्स कॉस्टिंग मोर देन 100 करोड़। 100 करोड़ से अगर ज्यादा का कोई भी प्रोजेक्ट है तो उसमें ईपीसी मोड को अडॉप्ट करना जरूरी है। इसके अलावा प्रोक्योरमेंट पावर्स हैव बीन अनाउंस्ड फ्रॉम ₹7.5 crores टू ₹100 crores टू बीआरओ फॉर डोमेस्टिक एंड फॉरन प्रोक्योरमेंट। डोमेस्टिक एंड फॉरन प्रोक्योरमेंट के लिए जो प्रोक्योरमेंट पावर थी वो 7.5 करोड़ से बढ़ाकर 100 करोड़ कर दी गई है बीआरओ की। एंड दिस विल हेल्प इन इंट्रोड्यूसिंग मॉडर्न कंस्ट्रक्शन प्लांट्स इक्विपमेंट एंड मशीनरी। एनहांस्ड एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स, जो एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स है उसको एनहांस कर दिया गया है। लाइक द लैंड एक्विजिशन एंड ऑल स्टैट्यूटरी क्लियरेंसेस आर ऑल्सो मेड द पार्ट ऑफ अप्रूवल ऑफ द डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट। इसके अलावा मैंडेटरी टू अवॉर्ड वर्क ओनली वेन 90% ऑफ द स्टैट्यूटरी क्लियरेंसेज हैव बीन ऑब्टेन्ड एंड इट इज मैंडेटरी नाउ टू ऑब्टेन प्रायर क्लियरेंसेज बिफोर द कमेंसमेंट ऑफ द प्रोजेक्ट। सारे के सारे जो क्लियरेंसेज है वो पहले ही लेने हैं जो प्रोजेक्ट है उसके शुरू होने से पहले। ओके गाइस, सो दीज आर द 3 रिकमेंडेशंस दैट हैज बीन एक्सेप्टेड एंड इम्प्लीमेंटेड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफ द शिकारकर कमेटी। सो नाउ व्हाट वाज द क्वेश्चन, वी हैव टू नेम द कमेटी। सो देयरफॉर गाइस द करेक्ट आंसर टू दिस क्वेश्चन विल बी व्हाट, ऑप्शन ए शिकारकर कमेटी विल बी द करेक्ट आंसर। नाउ लेट्स मूव ऑन टू क्वेश्चन नंबर 3। द ऐप नेशनल टेस्ट अभ्यास इज लॉन्च्ड फॉर द हेल्प ऑफ एस्पिरेंट्स ऑफ विच एग्जाम्स इन इंडिया। कौन से एग्जाम्स के जो एस्पिरेंट है उनकी मदद करने के लिए नेशनल टेस्ट अभ्यास को लॉन्च किया गया। सो गाइस, दिस ऐप वाज लॉन्च्ड बाय मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी हेडेड बाय रमेश पोखरियाल निशंक एंड दिस ऐप हैज बीन डेवलप्ड बाय नेशनल टेस्टिंग एजेंसी। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी द्वारा इसको डेवलप किया गया है एंड इट एम्स टू एनेबल कैंडिडेट्स टू टेक मॉक टेस्ट। बेसिकली जो बच्चे जेईई मेन और नीट की तैयारी कर रहे हैं उनको मॉक टेस्ट दिलवाने के लिए, उनको मॉक टेस्ट यानी कि उनको आगे के एग्जाम के लिए प्रिपेयर करने के लिए मॉक टेस्ट देने का इसके अंदर एक विंडो होता है और ये स्टूडेंट्स को एनेबल करता है टू टेक मॉक टेस्ट फॉर अपकमिंग एग्जाम्स लाइक जेईई मेंस एंड नीट। ऑलराइट, और ये मॉक टेस्ट 100% फ्री है और ये इन दिस ऐप स्टूडेंट्स विल गेट 1 फुल लेंथ क्वेश्चन पेपर फॉर जेईई मेन एडवांस्ड एंड नीट एग्जाम्स डेली। ऑलराइट, एंड द ड्यूरेशन टू अटेम्प्ट द क्वेश्चन इज ऑफ 3 आवर्स। ओके, बिल्कुल जैसा अब क्योंकि इन फ्यूचर ऑनलाइन पेपर होंगे तो उस ऑनलाइन पेपर का बिल्कुल प्रीव्यू इस मॉक टेस्ट में दिया जाएगा और स्टूडेंट्स क्योंकि अभी किसी भी सेंटर्स में नहीं जा पा रहे हैं फॉर अटेम्प्टिंग द मॉक टेस्ट, सो उनके मॉक टेस्ट अवेल कराने के लिए इस ऐप को लॉन्च किया गया था बाय मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी। सो देयरफॉर गाइस द करेक्ट आंसर टू दिस क्वेश्चन विल बी व्हाट, ऑप्शन ए जेईई एंड नीट। राइट, जेईई एंड नीट के लिए इस ऐप को लॉन्च किया गया है। नाउ क्वेश्चन नंबर 4। सो क्वेश्चन नंबर 4 और 5 दोनों के लिए कुछ इन्फॉर्मेशन गिवन है। लेट अस फर्स्ट रीड आउट द इन्फॉर्मेशन। सो यूनियन कैबिनेट हेडेड बाय प्राइम मिनिस्टर गेव इट्स अप्रूवल ऑन 20th मई 2020 टू अ न्यू सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम नेम्ड स्कीम फॉर फॉर्मलाइजेशन ऑफ माइक्रो फूड प्रोसेसिंग एंटरप्राइज फॉर द अनऑर्गेनाइज सेक्टर ऑन ऑल इंडिया बेसिस विद एन आउटले ऑफ ₹10,000 करोर। इट इज अनाउंस्ड इन द थर्ड ट्रांच ऑफ द ₹20 लाख करोर इकोनॉमिक पैकेज। So we have to read out the statements and find which of the following is the incorrect feature of the scheme. Right, incorrect feature को identify करना है। So पहले guys हम अपनी scheme को discuss कर लेते हैं। Scheme का नाम है Scheme for Formalization of Micro Food Processing Enterprises in India. The Ministry of Food Processing is headed by Harsimrat Kaur Badal. She is Lok Sabha MP from Bathinda. Party is Shiromani Akali Dal. ठीक है, Shiromani Akali Dal की है ये। And now this scheme was announced in the third tranche of 20 lakh crore package and this scheme is in line with the vision to promote vocal for local with global outreach and it aims to help nearly 2 lakh unorganized micro food enterprises in achieving technical upgradation in line with FSSAI standard as well as giving them marketing and branding support. Basically FSSAI standard ke hisab se जो भी टेक्निकल अपग्रेडेशन है वो प्रोवाइड कराने के लिए, वो अचीव करने के लिए और साथ ही साथ मार्केटिंग और ब्रांडिंग सपोर्ट प्रोवाइड कराने के लिए इस स्कीम को लॉन्च किया गया है। एंड दिस स्कीम विल हेल्प नियरली 2 लाख अनऑर्गेनाइज्ड माइक्रो फूड एंटरप्राइजेस। राइट, एंड कुछ फीचर्स है इस स्कीम के, लाइक इसमें आउटले जो है टोटल दैट इज ₹10,000 करोर विद अ फंडिंग पैटर्न ऑफ 60:40। 60:40 का मतलब है 60% फ्रॉम द सेंट्रल गवर्नमेंट एंड 40% फ्रॉम द रिस्पेक्टिव स्टेट गवर्नमेंट। And tenure of this scheme is 5 years from financial year 2021 to 2025 and there will be special focus on women entrepreneurs and aspirational districts. This scheme will encourage waste
to wealth activities, and there will be also be focus on minor forest produced in tribal districts and aspirational districts, and also the focus is also on the perishable food products. Okay, जो perishable food products हैं उनके ऊपर भी focus किया जाएगा. So ये कुछ areas हैं जहाँ पे focus किया जाएगा under this scheme. Now इसके अंदर एक cluster based approach अपनाई जाएगी, like हमने पढ़ा भी था during the package कि इसमें cluster based approach होगी. जैसे कि अगर UP में mango famous है तो वहाँ के लिए वहाँ पे खर्चा किया जाएगा. इस तरीके से cluster based approach अपनाई जाएगी. And individual micro enterprises will get credit linked subsidy at 35% of the eligible project cost with ceiling of rupees 10 lakh. Credit linked subsidy provide कराई जाएगी at the rate of 35% of the eligible project cost, जिसमें maximum कितना होगा rupees 10 lakh. और इस project cost में से जो beneficiary है उसका contribution that should be minimum 10% और बाकी loan से हो सकता है. Seed capital will be given to self-help groups at rupees 4 lakh per SHG. हर SHG को 4 लाख रुपए दिए जाएंगे ताकि वो आगे लोन दे सके टू मेंबर्स फॉर वर्किंग कैपिटल एंड स्मॉल टूल्स, ऑन साइट स्किल ट्रेनिंग एंड हैंड होल्डिंग फॉर DPR एंड टेक्निकल अपग्रेडेशन. इसके अलावा गाइस इसको इंप्लीमेंट करने के लिए सेंट्रल लेवल पे देयर विल बी इंटर मिनिस्ट्रियल एम्पावर्ड कमिटी, एट स्टेट लेवल देयर विल बी स्टेट और UT लेवल कमिटी, एंड दिस स्कीम ऑल्सो एनवाइसेजेस द थर्ड पार्टी वैल्यूएशन एंड मिड टर्म रिव्यू मैकेनिज्म इन द प्रोग्राम. इसमें मिड टर्म रिव्यू का भी एक मैकेनिज्म है और थर्ड पार्टी वैल्यूएशन इज ऑल्सो देयर. अदर देन दिस गाइस, दिस स्कीम विल क्रिएट 9 लाख स्किल्ड एंड सेमी स्किल्ड जॉब्स एंड इट विल प्रोवाइड बेनिफिट टू 80 लाख माइक्रो एंटरप्राइजेस. 80 लाख माइक्रो एंटरप्राइजेस को यह बेनिफिट प्रोवाइड कराएगा एंड देयर विल बी जनरेशन ऑफ अप्रोक्सीमेटली 9 लाख स्किल्ड एंड सेमी स्किल्ड जॉब. Now guys, you must be wondering what is the need of the scheme. इस स्कीम की नीड क्या है, क्योंकि एग्जाम में मेंस में आपके ये क्वेश्चन आ सकता है कि what was the need of the scheme. Alright, so need ये है कि that there are about 25 lakh unregistered food processing enterprises which constitute 98% of the sector. सेक्टर का 98% है ये, and they are unorganized and informal. ये सारे के सारे unorganized भी हैं और informal भी हैं. और इसमें से नियरली 66% आर लोकेटेड इन रूरल एरियाज एंड अबाउट 80% ऑफ देम आर फैमिली बेस्ड एंटरप्राइजेस. मतलब पूरी की पूरी फैमिली उस एक बिजनेस के ऊपर डिपेंडेंट है. दिस सेक्टर फेसेस अ नंबर ऑफ चैलेंजेस एंड बाय स्ट्रेंथनिंग दिस सेगमेंट इट विल लीड टू रिडक्शन इन वेस्टेज, क्रिएशन ऑफ फार्म जॉब अपॉर्चुनिटीज एंड एड इन अचीविंग द ओवरआर्किंग गवर्नमेंट ऑब्जेक्ट ऑफ डबलिंग फार्मर्स इनकम बाय द ईयर 2022. राइट, सो ये जो फार्मर्स की इनकम को डबल करने का गवर्नमेंट का सपना है बाय द ईयर 2022, उस सपने में भी एक योगदान प्रोवाइड कराएगा. इसके अलावा वेस्टेज में रिडक्शन होगी एंड देयर विल बी ऑफ फार्म जॉब अपॉर्चुनिटीज. राइट, सो नाउ लेट्स मूव ऑन टू क्वेश्चन नंबर 4. सो क्वेश्चन नंबर 4 इज वी हैव टू रीड द स्टेटमेंट्स विद रिस्पेक्ट टू द स्कीम एंड आइडेंटिफाई विच फीचर इज इनकरेक्ट. सो स्टेटमेंट नंबर 1 इज eligible individual micro enterprises will get credit linked subsidy at 35%, yes, with a maximum ceiling of rupees 10 lakh. 10 lakh rupees ki maximum ceiling hai. Beneficiary contribution will be minimum 20%. No guys, beneficiary contribution will be minimum 10% aur baki loan se ho sakta hai. And statement 3 is seed capital will be given to SHGs at rupees 4 lakh per SHG taki wo apne members ko loan de sake. So this is absolutely correct. Statement 1 is also correct. So therefore guys, the correct answer to this question will be what? Option B, only 2. Alright, option B, only 2. Now let's move on to question number 5, jo ki isi scheme pe based hai. Which of the following is not correct about the structure of the unorganized micro food processing enterprises in India for which the government approved this scheme? Alright, hame batana hai ki isme se kya correct nahi hai about the structure of the unorganized micro food processing enterprises in India. So option A is there are about 25 lakh unregistered food processing enterprises. Yes, this is absolutely correct. अभी हमने पढ़ा था कि इस स्कीम को लाने की जो नीड थी वो उसमें से एक वन ऑफ द रीजन ये भी है. ऑप्शन बी इज दीज अनरजिस्टर्ड फूड प्रोसेसिंग एंटरप्राइजेस कॉन्स्टिट्यूट 98% ऑफ द सेक्टर. येस, दिस इज ऑल्सो करेक्ट. ऑप्शन सी, 66% ऑफ टोटल अनरजिस्टर्ड फूड प्रोसेसिंग एंटरप्राइजेस आर लोकेटेड इन रूरल एरियाज. येस, दिस इज एब्सोल्युटली करेक्ट. एंड इसमें से 80% जो है वो फैमिली एंटरप्राइजेस है. ये ऑप्शन हमारा डी है. 80% ऑफ रूरल एरिया बेस्ड एंटरप्राइजेस आर फैमिली बेस्ड. येस, दिस इज ऑल्सो करेक्ट. विच मीन्स गाइज द करेक्ट आंसर टू दिस क्वेश्चन विल बी वॉट? ऑप्शन ई,
All are correct. Option E, all are correct, will be the correct answer. All right. So guys, that's it for the session today. I hope you like the session and आज के जो session था उसमें काफी सारी information थी. I hope आप अपने notes बना रहे हैं. So मिलते हैं next session में. For more updates, do subscribe our channel and press the bell icon. Thank you so much. Goodbye, take care and God bless.